वालेकुम दोस्तों। आज हम लोग देखेंगे कि छोटे बच्चे को कफ और खांसी हो जाए तो उसे कैसे जल्द से जल्द आराम दिलाए। तो जैसे कि अभी न्यू बॉर्न बेबी है या 3 से 4 महीने का बच्चा है तो उसे खांसी हो जाए तो हम लोग क्या करें, घर का ऐसा क्या होम रेमेडी है जिससे बच्चे को जल्द से जल्द आराम मिले। तो हाँ, ज़रूर है होम रेमेडी। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे, तो वीडियो को प्लीज़ स्किप मत करना, जो भी है एंड तक देखना जिससे आपको अच्छी तरीके से समझ में आए। जैसे कि आजकल का हवा चलता है तो बच्चे को बहुत जल्द से जल्द बीमार हो जाते हैं, मौसम बदलता है तो बहुत जल्द से जल्द बीमार हो जाते हैं। तो उसके लिए ऐसा क्या करें बच्चे बीमार ना हो। ठीक है, ये बच्चा मेरा 4 महीने का है, इसे भी खांसी और कफ का शिकायत था। तो मैंने भी ये ट्रिक ट्राई करी पहले भी, तो अभी इसे बहुत ज़्यादा आराम मिला। तो सोचिए आपके साथ भी ये टिप शेयर करूं। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। जैसे कि दोस्तों मैंने बताई थी, एक तवा ले लो और उसमें थोड़ा सा अजवाइन डाल दो। कम से कम अजवाइन को अच्छी तरीके से तवे में भून दो। ठीक है, जैसा मैं इस वीडियो में बता रही हूँ वैसे ही करना। ठीक है दोस्तों, अच्छे से भून लो अजवाइन को। अजवाइन का खुशबू आना चाहिए भून के। इतनी अच्छी तरीके से उस अजवाइन को भून लो। और एक कॉटन कपड़ा ले लो ऐसा कि अजवाइन इसमें आ जाए। और फिर दोस्तों इस अजवाइन को इस कॉटन कपड़े पर डाल दो। ठीक है, और इसका एक पोटली बनाओ। देखो दोस्तों, ऐसा इस तरह छोटा सा अजवाइन का पोटली बना लो। ठीक है, हल्का गर्म होना चाहिए अजवाइन, ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो बच्चे को चटका लगेगा। इसलिए ध्यान देना इस बात को कि अजवाइन हल्का गर्म होना चाहिए। ठीक है ना। और अब हम इस अजवाइन को बच्चे के सीने पर सेकेंगे, ऐसा हल्के हल्के हाथों से। ये बात ध्यान रखना दोस्तों कि अजवाइन ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, बच्चे को ज़्यादा चटका नहीं लगना चाहिए। हल्के हल्के हाथों से सेको ऐसा। इससे जल्द से जल्द बच्चे को आराम मिलेगा। खांसी से, कफ से, जो भी खांसी कफ इधर सीने पर है बच्चे के, जल्द से जल्द उसे आराम मिलेगा। अगर आपके पास टाइम नहीं है, और इस टिप को कम से कम दिन में 2 से 3 बार करिए। अगर आपके पास टाइम नहीं मिल रहा है, आप आपके बच्चे को ऐसा सेक नहीं पा रहे, तो एक छोटा सा तावीज़ बनाइए, उसमें अजवाइन ऐसा गरम भुना हुआ अजवाइन उसमें डाल दीजिए। तो उस तावीज़ को बच्चे के गले पर लटकाइए, तो उससे भी बच्चे को जल्द से जल्द खांसी पर, कफ पर जल्द से जल्द आराम मिल जाएगा। ठीक है, आज का वीडियो यही तक। अल्लाह हाफिज़।